हेलो गाइस, वेलकम टू फिनोमिनल। और मैं हूं कुलदीप जॉन और आज का हमारा टॉपिक है गाइस विटामिन्स। गाइस, इस विटामिन्स को मैंने दो पार्ट्स में डिवाइड किया है। फर्स्ट पार्ट में हम विटामिन्स की थ्योरी पढ़ेंगे कि विटामिन्स के पीछे की कहानी क्या है, और जो नेक्स्ट पार्ट में हम पढ़ेंगे कि विटामिन्स के जितने भी आज तक क्वेश्चन आया गवर्नमेंट एग्जाम्स में, वेरियस एग्जाम्स में, जैसे एसएससी हो गया, एसएससी से रिलेटेड एग्जाम्स, बैंकिंग से रिलेटेड एग्जाम्स, डिफेंस से रिलेटेड एग्जाम, सीडीएस होता है ऐसे एग्जाम। तो जितने भी क्वेश्चन अभी तक बने हैं 70-80, वो सारे क्वेश्चन मैं नेक्स्ट पार्ट में करवाऊंगा, नेक्स्ट वीडियो में कराऊंगा। तो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं एक बात बोलना चाहूँगा गाइस कि क्या होता है यूट्यूब पर स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि 1 से 2 मिनट वीडियो देखी और फिर इसके बाद बंद कर दी। तो गाइस, अपना पेशेंस बनाए रखिए और वीडियो को पूरा देखिए। अगर आप रियली में पूरा विटामिन सीखना चाहते हैं, पूरे विटामिन से अगर कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है और आप चाहते हैं वो एग्जाम में आपसे ना छूटे, तो प्लीज़ इसे पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि गाइस हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ सके और हम लोग अच्छी से अच्छी वीडियो प्रोवाइड कराएं और अच्छा मटेरियल प्रोवाइड करा सके किसी टॉपिक्स पे बेसिस। और प्लीज़ तो इसे सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। और कोई दिक्कत है, किसी वीडियो में कोई प्रॉब्लम्स है, तो उसे कमेंट में बॉक्स में लिखिए और बेझिझक डिसलाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में लिखिए कि मतलब किस वजह से आपको वीडियो अच्छी नहीं लगी। तो गाइस, स्टार्ट करते हैं। विटामिन्स, जैसा कि हमारा टॉपिक है विटामिन्स, दीज आर ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। These are organic compounds required to body in minute quantities। तो गाइस, इसको विटामिन्स को पहले बताने से पहले मैं कुछ बताना चाहूँगा कि गाइस क्या होता है कि जैसे कोई भी चीज़ हम इंटेक करते हैं बॉडी के अंदर, जैसे इकोलॉजी में लेवल्स होती हैं, फर्स्ट लेवल, सेकंड ऑर्डर या थर्ड ऑर्डर या सेकंड लेवल या थर्ड लेवल। तो क्या होता है कि जैसे कोई भी चीज़ बॉडी में इंटेक करते हैं तो हर चीज़ से हमें 10% एनर्जी मिलती है। जैसे सपोज एक मेढक कीड़े को खाता है और एक सांप मेढक को खाता है, तो उससे 10% एनर्जी मिलती है। बट क्या होता है, जब हम पानी पीते हैं तो पानी से हमारे अंदर कोई भी एनर्जी नहीं मिलती, 0% एनर्जी मिलती है। कहने का मतलब जो पानी होता है वो सिर्फ मेटाबॉलिज्म के में काम आता है बॉडी के। तो उसी बेसिस पे एज अ वाटर काम आता है मेटाबॉलिज्म में। तो विटामिन भी मेटाबॉलिज्म में ही काम आता है, कोई भी एनर्जी प्रोवाइड नहीं करता विटामिन हमारी बॉडी को। बस एक एक कुछ पार्ट्स होते हैं बॉडी के जिसकी बॉडी को विटामिन की आवश्यकता पड़ती है किसी प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए। जैसे एक विटामिन डी होता है, तो वो विटामिन डी फोस्फोरस कैल्शियम को प्रोवाइड कराने के लिए, बॉडी में मेंटेन रखने के लिए यूज होता है। तो इसी बेसिस पे स्टार्ट करते हैं गाइस। विटामिन दीज आर ऑर्गेनिक कंपाउंड्स रिक्वायर्ड टू बॉडी इन माइन्यूट क्वांटिटीज। वो चीज़ छोटी क्वांटिटीज में चाहिए होता है। और बट नो कैलोरी, अभी मैंने गाइस आपको डिस्कस किया, बताया कि मतलब कि कोई भी एनर्जी नहीं मिलती है। तो वट नो कैलोरी इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम इट। आफ्टर ऑल इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट और रेगुलेटिंग। लेकिन फिर भी, जबकि हमें मालूम है कोई एनर्जी विटामिन से नहीं मिलती है, फिर भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है फॉर रेगुलेटिंग केमिकल रिएक्शंस। वही जो मैंने बोला गाइस, अभी बताया था आपको, मेटाबॉलिज्म ऑफ द बॉडी। तो गाइस देखते हैं कि इसे इन्वेंट किया था सर F.G. हॉपकिंस ने। इसे इन्वेंटेड विटामिन आर इन्वेंटेड बाई, ये भी पूछ लेता है। तो गाइस, क्वेश्चन पे भी ध्यान दीजिए आप, ध्यान देना वीडियो के साथ साथ कि क्वेश्चन पूछ लेते हैं जैसे हु इन्वेंटेड विटामिन। तो गाइस, सर F.G. हॉपकिंस ने इसे इन्वेंट किया था। और जो टर्म विटामिन है, जिसको नाम विटामिन किसने कहा था कि मतलब जो कोई भी चीज़ डिस्कवर हुई तो उसको नाम दिया जाता है। तो नाम किसने दिया था कि विटामिन रखा, तो वो उनका नाम था, वो साइंटिस्ट है कैसिमर फंक। और कब रखा गया था, ये 1911 में इसका नाम रखा गया था विटामिन। विटामिन मतलब एक टर्म दी थी जो भी न्यूट्रिएंट्स हैं। तो कैसिमर फंक ने, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, हु द टर्म विटामिन इज गिवन बाई। तो आंसर होगा गाइस कैसिमर फंक, तो याद रखिए। और विटामिन्स, जैसा कि विटामिन्स आर कैटेगराइज्ड इन 2 कैटेगरी ऑन द बेसिस ऑफ सॉल्युबिलिटी। किसी में घुलने के बेसिस पे हम इसे 2 कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। फर्स्ट कैटेगरी है वाटर सोलूबल, पानी में मिलने वाले, और सेकंड कैटेगरी है फैट सोलूबल, फैट्स में मिलने वाले। तो गैस देखते हैं नेक्स्ट क्या है। वाटर सोलूबल विटामिन, वाटर में घुलने वाले विटामिन कौन कौन से हैं। गाइज मैं यहाँ 3 चीज़ें बताने वाला हूँ, तो आप पूरा ध्यान से सुनिएगा।
कि मतलब वाटर सोलुबल, फर्स्टली देखते हैं वाटर सोलुबल विटामिन कौन कौन से हैं। तो विटामिन B1 है हमारा वाटर सोलुबल, विटामिन B2 है वाटर सोलुबल, विटामिन B3 वाटर सोलुबल, विटामिन B5 वाटर सोलुबल, विटामिन B6 वाटर सोलुबल है, और विटामिन B7, B11 एंड सो ऑन। लेकिन जो विटामिन B1 है इसका जो साइंटिफिक नाम या केमिकल नेम या कुछ भी कह सकते हैं, जो उसका नाम है वो थायमीन। तो गाइज ये भी याद रखें, वो डायरेक्ट ये ना पूछ कर कि सपोज क्वेश्चन बनते हैं जो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिसाइड करेंगे, तो कभी कभी पूछ लेता है कि मतलब कि कोई सपोज डिसीज दे देगा और वो विटामिन B1 सपोज ना देकर वो उसका केमिकल नेम देता है या साइंटिफिक नेम देते हैं, तो आप इसका भी ध्यान रखें। तो गाइज हम विटामिन B1 को क्या बोलते हैं? थायमीन। और इसे डिस्कवर किसने किया था, इन्वेंटेड किसने किया था? एजिकमैन ने किया था। इसे डिस्कवर किया था इसे एजिकमैन ने। और सेकंड वाटर सोलुबल विटामिन क्या है? विटामिन B2, और जिसे हम राइबोफ्लाविन बोलते हैं। क्या बोलते हैं गाइस? राइबोफ्लाविन। और ये क्वेश्चन कुछ ज़्यादा ही आते हैं, राइबोफ्लाविन थायमीन करके, वो डायरेक्ट नाम नहीं देता विटामिन B2 जैसे विटामिन B में। तो गाइस इसे आप ध्यान से सुनिए और प्लीज़ ध्यान रखना, इसे एग्जाम में भी आ सकते हैं। तो विटामिन B2 को राइबोफ्लाविन बोलते हैं और इसे इन्वेंट किया था मैक्स टिस्लर ने। मैक्स टिस्लर ने इसे इन्वेंट किया था गाइस। और विटामिन B3 को बोलते हैं न्यासिन। न्यासिन, विटामिन B3 को गाइस बोलते हैं न्यासिन, और इसे इन्वेंट किया था कॉनरेड एल्वेजियम ने। कॉनराड एल्वेजियम। न्यासिन को गाइस इन्वेंट किया था कॉनराड एल्वेजियम। विटामिन B3 को न्यासिन बोलते हैं, और विटामिन B2 को राइबोफ्लाविन, विटामिन B1 को थायमीन, और गाइस विटामिन B5 को बोलते हैं पेंटोथेनिक एसिड, और इसे इन्वेंट किया था रॉजर जे विलियम्स ने। तो गाइस पूछ लेता है कि वो विटामिन बी को किसने इन्वेंट किया था और उसका साइंटिफिक नेम क्या है। पेंटोथेनिक एसिड होगा, केमिकल नेम या साइंटिफिक नेम करके पूछ सकता है वो। तो गाइस क्या होगा विटामिन B5 का विटामिन B5 का साइंटिफिक नेम पेंटोथेनिक एसिड, और किसने इसे इन्वेंट किया था? रॉजर जे विलियम्स ने इसे इन्वेंट किया था। और नेक्स्ट है हमारा विटामिन B6, और विटामिन B6 को क्या बोलते हैं गाइस? पैरिडॉक्सिन। क्या बोलते हैं गाइस? पैरिडॉक्सिन। और इसे इन्वेंट किया था पॉल ग्योर्गी ने। और विटामिन B7 इसे बायोटिन बोलते हैं गाइस। क्या बोलते हैं? बायोटिन नाम से भी पूछ सकता है वो, और इसे भी पॉल गॉर्गी ने ही इन्वेंट किया था। तो इन दोनों का ध्यान रखिएगा इसकी, मतलब पॉल गॉर्गी ने ही दोनों को इन्वेंट किया है, विटामिन B6 और विटामिन B7। विटामिन B6 को पैरिडॉक्सिन बोलते हैं और विटामिन B7 को बायोटिन बोलते हैं। विटामिन B1 गाइस, नेक्स्ट है विटामिन B1, इसको हम गाइस फॉलिक एसिड बोलते हैं। इसका केमिकल नेम क्या है? फॉलिक एसिड। और विटामिन B12 गाइस, विटामिन B12 को साइनोकोबालामाइन बोलते हैं, साइनोकोबालामाइन, और इसको इन्वेंट किया था जॉर्ज होइट वेपल ने। विटामिन B12 को साइनोकोबालामिन बोलते हैं और इसे इन्वेंट किया था जॉर्ज होइट वेपल ने। और विटामिन सी गाइस, ये जो विटामिन है विटामिन सी, ये बहुत इम्पोर्टेंट है क्योंकि इससे ढेर सारी इम्यूनिटी प्रॉब्लम हो गया, मतलब उसको बचाता है, इम्यूनिटी प्रॉब्लम से मतलब लड़ता है। और ऐसा एंटीऑक्सीडेंट यूज होता है गाइस विटामिन सी, और इसे बोलते हैं एस्कॉर्बिक एसिड गाइस। केमिकल नेम इसका एस्कॉर्बिक एसिड है, और इसे इन्वेंट किया था एल्बर्ट सेजेंट ग्योर्गी ने। गाइस इसे इन्वेंट किया था किसने? एल्बर्ट सेजेंट ग्योर्गी ने। आई होप आपको ये समझ आया होगा कि वाटर सोलुबल विटामिन। तो गाइस टोटल अगर देखा जाए तो हमारे जो मेनली पूछे जाते हैं वो इन नंबर्स हैं, 9 नंबर्स हैं, जो विटामिन B1 हो गया, विटामिन B2 हो गया, विटामिन B3, B5, B6, B7, B11, B12 एंड BC। तो गाइस देखते हैं नेक्स्ट हमारा विटामिन वाटर सोलुबल हम पढ़ चुके हैं, और देखते हैं नेक्स्ट क्या, फैट सोलुबल विटामिन। फैट सोलुबल विटामिन हैं गाइस, 4 फैट सोलुबल विटामिन हैं हमारे, वो हैं विटामिन A, D, E और K। विटामिन A को सभी जानते हैं कि रेटिनॉल बोलते हैं। रेटिनॉल ये आई से रिलेटेड है, रिलेटेड टू आई।
रिलेटेड टू आई। और इसे गाइस इसने एल्मर मैकुलम ने इसे इन्वेंट किया था। एल्मर मैकुलम ने इसे इन्वेंट किया था विटामिन ए को। और विटामिन डी गाइस कैल्सीफेरॉल बोलते हैं, विटामिन डी को कैल्सीफेरॉल बोलते हैं। और इसे इन्वेंट किया था एडवर्ड मेलनवाई ने। इसे इन्वेंट किया था एडवर्ड मेलनवाई ने। और विटामिन ई गाइस इसे टोकोफेरल बोलते हैं, टोकोफेरॉल। और इसे इन्वेंट किया था हर्बर्ट एम इवेंस ने। विटामिन ई को गाइस बोलते हैं टोकोफेरॉल और इसे इन्वेंट किया था हर्बर्ट एम इवेंस ने। विटामिन डी को कैल्सीफेरॉल बोलते हैं और एडवर्ड मेलनवाई ने इन्वेंट किया था। विटामिन ए को रेटिनॉल बोलते हैं और एल्मर मैकुलम ने इसे इन्वेंट किया था। और हमारा लास्ट क्या है, विटामिन के। बहुत इंपॉर्टेंट विटामिन है, बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं गाइस इससे, बाद में देखेंगे। पहले हम देखते हैं क्या है। फाइलोक्विनोन बोलते हैं इसे, विटामिन के को फाइलोक्विनोन बोलते हैं और इसे एच डैम ने इन्वेंट किया था, इन्वेंटेड बाई एच डैम। हमारे टोटल कितने हैं फैट सोलुबल विटामिन? 4 हैं गाइस। विटामिन ए हो गया, विटामिन डी हो गया, विटामिन ई और विटामिन के। इनको छोड़कर जितने भी विटामिन है वो वाटर सोलुबल्स हैं। आई होप आपको समझ आया होगा गाइस। नेक्स्ट बढ़ते हैं। अब एक एक करके हम पढ़ेंगे गाइस कि कौन सा विटामिन से क्या होता है और किस किस चीज़ से हमें ये विटामिन मिलता है। और अगर ये विटामिन हमारी बॉडी के अंदर ना हो तो क्या क्या इससे बीमारी हो सकती है और किस वजह से ये बॉडी को ज़रूरत होती है इसकी। तो गाइस देखते हैं फैट सोलुबल विटामिन हम पहले पढ़ेंगे। तो पहला हमारा फैट सोलुबल विटामिन में है विटामिन ए। और विटामिन ए के सोर्सेस ये मिलता किस किस से गाइस? तो देखते हैं, ये मिल्क से मिलता है, फिश लीवर ऑयल से मिलता है, मछली के ऑयल से मिलता है, एग्स अंडे से मिलता है, ग्रीन वेजिटेबल्स हरी सब्जियों से मिलता है, एंड कैरेट से मिलता है। अगर हम इनको यूज करेंगे तो गाइस विटामिन ए मिलेगा हमें। और अगर ये बॉडी के अंदर ना हो गाइस, तो उससे बोलते हैं डिफिशियंसी डिसीज होती है गाइस, जिसकी कमी से डिसीज हो जाती है। तो क्या होता है गाइस, ये कलर ब्लाइंडनेस होती है, मतलब हमें रंग पहचानने में दिक्कत होती है। एक आई प्रॉब्लम है ये गाइस, रंग पहचानने में दिक्कत होती है हमें। और नाइट ब्लाइंडनेस, अंधेरे में नहीं दिखता है, अंधेरे में कम मतलब जिस तरह से थोड़ा बहुत दिखता है वो भी बिल्कुल भी नहीं दिखता है, उसे नाइट ब्लाइंडनेस बोलते हैं, जो विटामिन ए की कमी से होता है। और एक इसकी वजह से एक डिसीज होती है जीरोपैथेलमिया, ड्राइंग ऑफ कॉर्निया। कॉर्निया जो आई का कॉर्निया होता है वो सूखा पड़ने लगता है, सूखने लगता है, मतलब डिफिशियंसी ऑफ डिसीज गाइस। कलर ब्लाइंडनेस होता है इससे, नाइट ब्लाइंडनेस, जीरोपैथेलमिया डिसीज होती है, जिससे ड्राइंग ऑफ कॉर्निया भी आ सकता है गाइस, ड्राइंग ऑफ कॉर्निया बोलते हैं। और फंक्शन क्या है गाइस, अगर ये बॉडी में होता है तो मतलब क्या, किस वजह से क्या क्या करता है ये? सिंथेसिस ऑफ विजुअल पर्पल मतलब देखने की जो, मतलब आँख, मेनली आँख के लिए यूज होता है विटामिन ए गाइस। तो ध्यान रखिए, क्वेश्चन मेनली आइज के लिए यूज होता है विटामिन ए। और पर्पल ऑफ द रेटिनल रॉड्स। तो गाइस आई होप आप याद रखेंगे विटामिन ए किससे मिलता है और क्या डिसीज होती है, इसकी कमी से क्या डिसीजेस होती हैं। आई होप। नेक्स्ट बढ़ते हैं गाइस। नेक्स्ट है हमारा विटामिन डी। ये हम गाइस फैट सोलुबल विटामिन पढ़ रहे हैं इसमें, और हमारा नेक्स्ट है विटामिन डी। और इसके सोर्सेज है गाइस, किस किस से मिलता है? सन लाइट, फिश लीवर ऑयल, मिल्क, एग्स। ये गाइस विटामिन सनलाइट से मिलता है। जैसे सुबह सुबह अगर आप धूप में खड़े रहेंगे तो अच्छा विटामिन डी मिलता है ये गाइस। सोर्सेस सनलाइट, फिश लीवर ऑयल, मिल्क, एग से मिलता है। और इसकी अगर बॉडी में ये नहीं हो गाइस तो रिकेट्स, ओस्टियोमेलेसिया बोलते हैं, जिससे मतलब हड्डी कमज़ोर हो जाती है पैर की, मतलब या कुछ भी है। डीमिनराइजेशन जैसे लिखा है, डीमिनराइजेशन ऑफ बोन्स, मिनरल नहीं मिलता है मतलब बोन्स को। और डीमिनराइजेशन ऑफ बोन्स कमी हो जाती है, मतलब जो होना चाहिए बोन्स में, मतलब जो हेल्दीपन होना चाहिए या जो स्ट्रॉन्गनेस होना चाहिए बोन्स में, वो कम होने लगती है। किसकी वजह से? विटामिन डी की वजह से गाइस। तो इसकी वजह से डिसीज होता है ओस्टियोमेलेशिया, और इसको कहते हैं डीमिनराइजेशन ऑफ बोन्स।
और गाइस इसके फंक्शन क्या होते हैं, कंट्रोल कैल्शियम एंड फॉस्फोरस ऑफ मेटाबॉलिज्म एज वी नो डैट, जैसा कि हम जानते हैं कि मतलब जो बॉडी के जो बोन्स होती हैं उसके लिए कैल्शियम एंड फॉस्फोरस बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये गाइस उसी को मतलब मेंटेन रखने के लिए यूज होता है विटामिन डी, बट यही चीज़ नहीं होगी, विटामिन डी ही नहीं होगा तो ओबियस है कि मतलब जब विटामिन डी नहीं होगा तो कैल्शियम एंड फॉस्फोरस की मेटाबॉलिज्म नहीं होगी, मतलब कमी पूरी नहीं होगी या मेंटेन नहीं होगा, और मेंटेन नहीं होगा तो ओबियस है कि मतलब लंगड़ापन या बॉडी या बोन्स कमजोर होंगी। तो गाइस नेक्स्ट बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट देखते हैं कौन सा विटामिन है। तो नेक्स्ट गाइस विटामिन हमारा विटामिन ई, हम फैट सोलुबल विटामिन पढ़ रहे हैं, और इसके सोर्सेस है गाइस फ्रेश नट्स हो गया, व्हीट जर्म जो मतलब थोड़ा धुला हुआ मतलब वो होता है गेहूँ, उससे मिलता है व्हीट जर्म्स, और वेजिटेबल ऑयल, मिल्क एंड लीफी वेजिटेबल्स जैसे कॉलीफ्लावर हो गया या पालक हो गया या मेथी, ये सब सारे ये सब सारे वेजिटेबल्स लीफी वेजिटेबल्स में आते हैं, पालक वगैरह और ये चीज़ें, और फ्रेश नट से मिलता है। अगर ये बॉडी में गाइस ना हो, विटामिन ई ना हो, तो लेस फर्टिलिटी कॉजेस स्टेरिलिटी इन रैट्स, लेस फर्टिलिटी और कॉजेस स्टेरिलिटी इन रैट्स। और फंक्शन क्या है गाइस इसके, एस एंटीऑक्सीडेंट्स यूज होता है, एस एंटीऑक्सीडेंट ऑक्सीडेंट की अपोजिट वर्क करता है गाइस, मतलब ऑक्सीडेंट जो हमारी बॉडी को इन्फेक्ट करने वाले हैं उनको रिमूव करता है, एस एंटीऑक्सीडेंट यूज होता है विटामिन ई। नेक्स्ट देखते हैं कौन सा विटामिन है गाइस, विटामिन ए, विटामिन के गाइस, फैट सोलुबल विटामिन पढ़ रहे हैं हम लोग, और इसके सोर्सेस हैं गाइस लीवर, स्पिनैक, टोमेटो, सोयाबीन ऑयल, ग्रीन वेजिटेबल्स। स्पिनैक होता है गाइस एक टाइप का मतलब सलजम टाइप का होता है जो लाल कलर का होता है, चुकंदर गाइस बोलते हैं उसे, और लीवर गाइस, और टोमेटो, टमाटर, सोयाबीन ऑयल, ग्रीन वेजिटेबल से ये मिलता है गाइस विटामिन के। और ये जैसे कि लिखा है डिफिशियंसी डिजीज, अगर ये बॉडी के अंदर ना हो तो क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है, नॉन क्लॉटिंग ऑफ ब्लड, नॉन क्लॉटिंग ऑफ ब्लड। लेकिन फिर भी क्या होता है गाइस, हमारी बॉडी के अंदर विटामिन के होता है, ये जो विटामिन के है ये ब्लड क्लॉटिंग के लिए यूज होता है गाइस, जैसे फंक्शंस में लिखा है एंश्योरिंग नॉर्मल क्लॉटिंग ऑफ ब्लड। लेकिन क्या होता है गाइस कि मतलब हमारी बॉडी के अंदर ब्लड, फिर भी ब्लड हमारा क्लॉट नहीं होता बॉडी के अंदर, तो गाइस विटामिन के की वजह से हमारी ब्लड क्लॉटिंग होती है, ब्लड क्लॉटिंग होती है। बट क्या होता है, क्या रीजन है कि जिसकी वजह से हमारी बॉडी के अंदर ब्लड नहीं जमता, तो गाइस हमारी बॉडी के अंदर एक पिगमेंट होता है, मतलब पिगमेंट या कुछ भी कह लीजिए, हेपेरन नाम से, जो जिसके कारणवश बॉडी के अंदर ब्लड नहीं क्लॉट होता है। और जब ये सपोज हमारे कोई कट जाते हैं या कुछ भी कट लग जाता है तो बाहर देखते हैं थोड़ी देर बाद ब्लड जम जाता है, तो वो यहाँ बाहर आके वर्क नहीं करता है हेपेरन, और वो नॉर्मली ब्लड क्लॉटिंग वर्क करता है, विटामिन के वर्क करता है गाइस। तो आई होप समझ गए होंगे आप। और नेक्स्ट बढ़ते हैं हम, अब हमारे स्टार्ट होंगे गाइस वाटर सोलुबल विटामिन। तो पहला विटामिन है वीमन, और इसके सोर्सेस है गाइस ग्राउंड नट, मूंगफली, ईस्ट, लीवर एक्स एंड रेपसीड। इसके सोर्सेस हैं गाइस ग्राउंड नट, ईस्ट, लीवर एक्स एंड रेपसीड। मूंगफली, ईस्ट तो मतलब जानते ही जो मतलब ब्रेड वगैरह में यूज होती है ईस्ट, और लीवर एक्स। और डिफिशियंसी गाइस क्या होते हैं, डिफिशियंसी डिजीज मतलब अगर ये बॉडी के अंदर ना हो तो क्या क्या हो सकता है, वेरी पार्शियल पैरालिसिस, किसी भी ऑफ स्केलेटल मसल्स एंड डाइजेस्टिव डिसऑर्डर, डाइजेशन में भी प्रॉब्लम होती है अगर गाइस अगर ये विटामिन बी1 की कमी हो जाए। और पार्शियल पैरालाइज, किसी भी पार्ट में मतलब पैरालिसिस हो जाएगी, बॉडी पार्ट मूवमेंट नहीं करेंगे। और तो डिफिशियंसी डिसीज यही होते हैं, वेरी हो गया, पार्शियल पैरालिसिस। तो नेक्स्ट बढ़ते हैं गाइस, नेक्स्ट देखते हैं कौन सा विटामिन हमारा, विटामिन बी2।
इसके बारे में देखते हैं गाइस, इसके सोर्सेज क्या हैं, किस किस से हमें ये मिलता है विटामिन B2। ये मीट से मिलता है गाइस, ग्रीन वेजिटेबल से मिलता है, और मिल्क सीरियल्स, मीट से मिलता है गाइस, ग्रीन वेजिटेबल्स, मिल्क सीरियल्स। और इसके अगर बॉडी में कमी हो गाइस तो क्या डिसीज़ हो सकती है, क्रैकिंग ऑफ स्किन, हमारी जो स्किन होती है वो थोड़ी फटने लगती है, मतलब दरारें पड़ने लगती हैं या सूखी हो जाती है स्किन, तो विटामिन B2 की कमी होती है। उस वजह से हमारी स्किन है जो वो थोड़ी सूखने लगती है। और देखा होगा जैसे कभी गर्मियों में मतलब जो लू वगैरह चलती है तो थोड़ी दरारें सी लगने लगती हैं, तो ये वो विटामिन B2 वगैरह की वजह से कमी होती है। और जैसे एड़ी वगैरह फटती है, ये सब इसी कारणवश होता है। तो नेक्स्ट देखते हैं गाइस कौन सा विटामिन है। तो हमारा नेक्स्ट विटामिन है विटामिन B3, और हम ये अभी इस समय पढ़ रहे हैं गाइस वाटर सोल्यूबल विटामिन, जिसका विटामिन B3 पढ़ रहे हैं उसमें। और सोर्सेज हैं गाइस इसके, मीट हो गया, मिल्क, शुगर केन, नट, टोमेटो। मीट, मिल्क, शुगर केन, नट एंड टोमेटो। और डिफिशियंसी डिसीज गाइस अगर ये बॉडी में ना हो तो वाइटनिंग ऑफ हेयर, बाल सफ़ेद पड़ने लगते हैं, और मेंटली रिटार्डनेस, थोड़ी मतलब भूलने की शक्ति और ये सब होने लगता है अगर विटामिन B3 की कमी होती है। और गाइस सोर्सेज मीट, मिल्क, शुगर केन, नट, टोमेटो। और डिफिशियंसी डिसीज गाइस वाइटनिंग ऑफ हेयर, बाल सफ़ेद पड़ने लगते हैं। और आई होप आप समझ गए होंगे गाइस। और नेक्स्ट बढ़ते हैं गाइस, देखते हैं कौन सा विटामिन है, विटामिन B5 गाइस। इसके सोर्सेस हैं मीट, टोमेटो, पोटैटो, लीफी वेजिटेबल्स, हरी पत्ती वाली सब्जी, और ये मीट, टोमेटो, टमाटर, पोटैटो, ये सोर्सेस हैं गाइस विटामिन B5 के। और डिफिशियंसी डिसीज गाइस अगर ये बॉडी के अंदर ना हो तो प्लेग्रा और 4D सिंड्रोम होते हैं गाइस इसकी वजह से, प्लेग्रा और ये 4D सिंड्रोम। आई होप गाइस समझ आ गया होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं गाइस, नेक्स्ट विटामिन है विटामिन B6, और इसके सोर्सेस हैं गाइस लीवर, मीट ग्रेन्स। आई होप गाइस ये जो मीट है ये सभी विटामिन में कॉमन है, तो गाइस इसका तो मतलब कोई क्वेश्चन बन नहीं सकता, जो अलग अलग है उनसे ही क्वेश्चन बनेगा, तो ये तो सब भूल ही जाइए आप। लीवर, मीट, ग्रेन्स एक्सेट्रा, इसके सोर्सेस हैं गाइस, ये विटामिन B6 के सोर्सेस हैं। और डिफिशियंसी डिसीज क्या होंगी गाइस इससे, स्किन डिसीजेस, एनीमिया हो सकता है स्किन डिसीजेस, एनीमिया। और नेक्स्ट बढ़ते हैं गाइस, देखते हैं कौन सा विटामिन है। नेक्स्ट हमारा विटामिन है विटामिन B7, और इसके सोर्सेस हैं गाइस मीट, एग, लीवर, मिल्क। मीट, एग, लीवर एंड मिल्क। और डिफिशियंसी डिसीज इससे होंगे गाइस, डिफिशियंसी डिसीज अगर बॉडी के अंदर नहीं है गाइस तो हेयर फॉलिंग हो सकती है, बाल झड़ने लगते हैं, बाल झड़ने लगते हैं, पैरालिसिस, बॉडी मूवमेंट में थोड़ा कि कोई भी पार्ट पे जैसे बॉडी मूवमेंट नहीं होगी, मतलब जैसे हैंड हो गया, हैंड मूवमेंट नहीं होगा अकॉर्डिंग अवर बॉडी पेन, बॉडी में दर्द सा रहेगा अगर ये विटामिन B7 की कमी है। और देखते हैं गाइस नेक्स्ट क्या है, विटामिन B11, सोर्सेस क्या है गाइस इसके, पल्सेस हैं, लीवर है, एग है, पल्सेस, लीवर, एग, विटामिन B1 के सोर्सेस हैं। और डिफिशियंसी डिसीज गाइस एनीमिया होता है इससे, डिसेंट्री पेचिस, एनीमिया डिसेंट्री पेचिस बोलते हैं जिसे। और यही वो डिसेंट्री है जिसकी वजह से अकबर डाइट ड्यू टू डिसेंट्री। डिफिशियंसी डिसीज गाइस एनीमिया होता है, डिसेंट्री होता है। और विटामिन B11, विटामिन B11 सोर्सेस, पल्सेस, लीवर, एग। नेक्स्ट पढ़ते हैं गाइस, देखते हैं क्या है नेक्स्ट हमारा गाइस है विटामिन B12, और इसके सोर्सेस हैं गाइस मीट, मिल्क, सोर्सेस हैं गाइस इसके मीट और मिल्क। और डिफिशियंसी डिसीज क्या है गाइस इसके, एनीमिया हो गया एंड जॉन्डिस, पीलिया,
एनीमिया, आयरन की कमी हो जाती है गैस, और जॉन्डिस, पीलिया। और नेक्स्ट देखते हैं गैस, ये विटामिन B12 था हमारा, विटामिन B12 था। सोर्सेस हैं इसके गैस, मीट, मिल्क। और डिफिशियंसी डिजीज क्या है, एनीमिया, जॉन्डिस। और नेक्स्ट क्या है गैस हमारा, विटामिन सी। लास्ट है हमारा ये वाटर सॉल्युबल विटामिन में विटामिन सी। बट इससे ढेर सारे क्वेश्चन बनते हैं, मैं क्वेश्चन जब डिस्कस कराऊंगा गाइस नेक्स्ट वीडियो में, वो वीडियोस आपको गाइस कल प्रोवाइड हो जाएगी, कल अवेलेबल हो जाएगी मेरे चैनल पे, और आप उसे देख सकते हैं। आपको लगभग ढेर सारे क्वेश्चन होंगे, आपको जितने भी, मैं ये बोल रहा हूँ गाइस कि जितने भी क्वेश्चन है वो सारे आपको मिलेंगे वहाँ। तो उस वीडियो को भी जरूर विजिट करें गाइस, देखें उसे। तो देखते हैं विटामिन सी में क्या है, सी में क्या है, कौन से सोर्सेस हैं। सोर्सेस हैं गाइस इसमें, लेमन से मिलता है, नींबू, ऑरेंज, संतरा, टोमेटो, मतलब जितनी भी खट्टी चीज़ें हैं यही सिमिलरिटी बन रही है, स्प्राउटेड ग्रेन। और चिल्ली गाइस, इसके सोर्सेज हैं लेमन, ऑरेंज, टोमेटो, स्प्राउटेड ग्रेन। और गाइस आंवला मैंने नोट नहीं किया था, आंवला भी होगा इसमें गाइस। और डिफिशियंसी डिसीज होगा गाइस इससे, अगर इसकी कमी होती है तो स्कर्वी, सोइलिंग ऑफ जर्म्स, सूजन होने लगती है गाइस, सोइलिंग ऑफ जर्म्स। विटामिन सी गाइस वाटर सोलुबल विटामिन है, और सोर्सेस हैं गाइस इसके लेमन, ऑरेंज, टोमेटो, स्प्राउटेड ग्रेन, चिल्ली। डिफिशियंसी डिसीज गाइस स्कर्वी, सोइलिंग ऑफ जर्म्स। तो बस यही था गाइस, विटामिन से जितने भी क्वेश्चन गाइस बनते हैं मतलब इसी से पूछ लेते हैं वो, और इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा, और जाएगा भी तो क्वेश्चन मैं कराऊंगा नेक्स्ट वीडियो में, आपको बता ही चुका हूँ गाइस। तो जितने भी क्वेश्चन लगभग आए हैं, एसएससी में आए हैं, बैंकिंग में आए हैं, सीडीएस में आए हैं, वो सारे क्वेश्चन मैं कराऊंगा। कुछ आईएएस की क्वेश्चन भी होंगे उसमें, जो लास्ट ईयर जैसे कुछ भी आईएएस के जो 1 लाइनर क्वेश्चन है वो भी मैं प्रोवाइड कराऊंगा उस वीडियो में। तो गाइस उस वीडियो को आप जरूर देखें, और पूरा देखें कि जब भी कोई भी क्वेश्चन आपसे छूटे ना एग्जाम में। और गाइस अगर ये आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, और इसे अपने दोस्त को भी शेयर कीजिए। अगर अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए और अपने दोस्त को भी शेयर कीजिए। और कमेंट बॉक्स में लिखिए अगर आपको अच्छी नहीं लगी, प्लीज़ अगर अच्छी नहीं लगी तो बेहिचक इसे डिसलाइक कीजिए, और कमेंट बॉक्स में लिखिए हमारी वीडियो में से क्या कमी रह गई है, और जिसकी वजह जिससे हम नेक्स्ट वीडियो में सुधार सकें, मतलब ख़त्म कर सकें। और गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए प्लीज़, ताकि मेरा चैनल ग्रो हो सके और मेरा कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा, तो मैं और अच्छी वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा, मतलब सारे टॉपिक्स पे लगभग वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा। और ठीक है, थैंक यू सो मच गाइस, थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो।